हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब के हमारे चैनल लक्ष्य सरकारी नौकरी में। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए जो भी आपके मित्र सहयोगी फ्रेंड्स हैं उन्हें ज़रूर शेयर करें, जिससे कि अन्य छात्र भी लाभान्वित हो सके। फ्रेंड्स, ये अरवल ज़िला के ऑफिशियल साइट पे पब्लिश किया गया है फ्रेंड्स, जो टाइपिंग एग्ज़ाम लिया जा रहा है एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का, जिसका पूर्व में निर्धारित किया गया था 4 फरवरी से 9 फरवरी 2019 के बीच, जो कि 4 फरवरी जो आज होने वाली थी उसको कैंसिल कर दिया गया है विपक्षी दलों राजनीतिक कारणों से। इसकी जो टाइपिंग टेस्ट है जो है 11 फरवरी 2019 को होगी। अन्य जो परीक्षाएं हैं वो सेम होगी। 5 से जो 9 है उनमें कोई चेंजेज नहीं किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, देखते हैं क्या सूचनाएं बनी हुई हैं। सूचना अरवल, देखिए फ्रेंड्स, ये अरवल जिला के ऑफिशियल साइट पे है। पत्रांक: संविदा आधारित कार्यपालक सहायक के नियोजन हेतु लिखित परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग MS वर्ड, एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट परीक्षा दिनांक 4 फरवरी से दिनांक 9 फरवरी 2019 तक तिथि एवं पालीवार निर्धारित किया गया था। दिनांक 4 फरवरी 2019 को विपक्षी दलों राजनीतिक दलों द्वारा बिहार बंद के आह्वान के कारण दिनांक 4 फरवरी 2019 को होने वाली कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट परीक्षा दिनांक 11 फरवरी 2019 को सोमवार को पूर्व निर्धारित समय अनुसार होगी। दिनांक 5 फरवरी से 9 फरवरी को होने वाली परीक्षा पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार होगी। ठीक है फ्रेंड्स, अन्य जो एग्ज़ाम्स हैं वो कैंसिल नहीं किया गया है। 5 फरवरी से जो 9 फरवरी के बीच में होगी सारी परीक्षाएँ होंगी, टेस्ट जो है होंगे। सिर्फ जो कैंसिल किया गया है वह 4 फरवरी 2019 को, इसकी जो है परीक्षा 11 फरवरी 2019 को होगी। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, जिला प्राधिकारी अरवल ये अपडेट अपलोड करना सुनिश्चित करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो भी आपके मित्र से फ्रेंड्स हैं तो उन्हें ज़रूर शेयर करें, जिससे कि अन्य छात्र भी लाभान्वित हो सके, या जो वंचित रह गए हैं, नहीं गए हैं, उनको एक और मौका मिल सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, एक और चांस मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, अब ये 11 फरवरी 2019 को होगी। तो फ्रेंड्स, जो भी आपके मित्र सहयोगी फ्रेंड्स हैं उन्हें ज़रूर शेयर करें, जिससे कि अन्य छात्र भी लाभान्वित हो सके। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर टू योर फ्रेंड। हैव यू एनी क्वेरी, प्लीज़ राइट इन द कमेंट सेक्शन बॉक्स बिलो। आपके सुझाव सादर आमंत्रित हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। Please like, subscribe and share to your friend. Have any query? Please write in the comment section box below. Thank you all of you.